अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शिराज, आप देख रहे हैं अमजद ऑटो ज़फ़रवाल। ये गाड़ी रास्ते में बंद हो गई है। GLI है 2007 मॉडल। और इसकी जो है ना मीटर में ऑयल की बस लाइट शो हो रही है, चेक लाइट नहीं शो हो रही और गाड़ी नहीं स्टार्ट हो रही। एक काम करवा के आए हैं ऑटो इलेक्ट्रीशियन का और बिल्कुल ऑन नहीं हो रही। इसके साथ सबसे पहले हो जाता है कैसर दे। सबसे पहले काम यही होता है कि फ्यूल चेक करने होते हैं। ये फ्यूल ख़राब है इसका और बकाया भी चेक करते हैं। ये फ्यूल जल गया हुआ, इसमें डायरेक्ट करंट लगा के देखते हैं। शॉर्टेज है इसलिए जो है ना फ्यूज़ इसका जला। तो ये अब चेक करते हैं डायग्राम में कौन सा फ्यूज़ और किस चीज़ का है। ये मेन फ्यूज़ जो है ना मेन रिले का फ्यूज़। तो ये मेन फ्यूज़ का जो है ना काम होता है, वायरिंग को इधर से करंट जाता है इंजन की वायरिंग में। इंजन की वायरिंग में इसका करंट नहीं आ रहा। ये फड़ ये आ रहा है इधर, ये डबल, ये नेगेटिव आना चाहिए, नेगेटिव आ रहा है और पॉजिटिव नहीं आ रहा। इधर भी फुल शॉर्ट है, शॉर्ट कर रहा है। ये तो नेगेटिव है और इधर भी शॉर्टेज है। ये जिसने वायरिंग की है ना इसने जो है ना इसमें मसला बनाया है। और ये चेक कर दें, हाँ ये देखिए टाइप बंधा हुआ है, इधर से वायरिंग शॉर्ट हो गई होगी इसकी। तो ही चलनी है। ये शॉर्टेज ओके हो गई है, ये नेगेटिव है, ये शॉर्टेज बिल्कुल ओके हो गई है। शॉर्टेज निकली इसकी यही है, 2.5 कलम लगाए हुए थे इनको साथ और इधर से वायरिंग शॉर्ट हो गई हुई थी। अब बिल्कुल हो गया, अब फ्यूज़ लगाएंगे इंशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। फ्यूज़ अब इसकी जगह हमारे पास स्पेयर तो है नहीं है, और कोई निकाल के लगा देंगे। हेडलाइट वाला निकाल के लगा दें। ये जी मीटर में लाइटें आ गई हैं। अब चेक लाइट भी बैटरी वाली भी, अब इंशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। ले जी गाड़ी स्टार्ट हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। और मसला वही वायरिंग का ही निकला है। और ये मिसिंग भी कर रही है गाड़ी, मिसिंग भी कर रही है। तो मिस फायर सिलेंडर को मिस फायर कर रहा है, वो भी चेक कर रहे हैं। ये जी गाड़ी आ गई, अब हम इसको चेक करने लगे हैं।
क्या मसला आ रहा है मिसिंग का, तो आपको मज़ीद चेक करवाते हैं क्या मामला आता है इसका। कोयलें खोलो इसकी, ये आप फ़ोन पकड़ो, ये मिसफायर कर रही है। 2007 मॉडल GL आई है ये। वायरिंग शॉर्टेज की वजह से रास्ते में बंद हो गई थी, तो हम स्टार्ट करके ले गए हैं। पहले ये काम किसी इलेक्ट्रीशियन से करवा के आए हैं। ये कोयलें चेंज हुई हैं, ये कोयल चेंज है और फिर भी मिसफायर कर रही है। ये सिलेंडर काम नहीं कर रहा, ये देखें बिल्कुल काम नहीं कर रहा। ये मिसफायर इसकी वजह से हो रहा है। तो पहले नंबर पे तो हम जो है इसको इधर से इधर तब्दील करके देखेंगे। बंद करो गाड़ी ज़रा। ये कोयल इधर से हम उतार के ना नई वाली उधर लगा लेंगे और उधर वाली इधर, तो यहाँ चेक हो जाएगा कि सिलेंडर का मसला है या कोयल का मसला है। गाड़ी स्टार्ट करो। यही कोयल का ही मसला है, तो देखें ये निकालते हैं तो स्लो हो जाती है। ये कोयल का ही मसला है। ये कोयल है ना जो, ये कोयल ख़राब है, इसका मसला। ये शॉर्टिंग कर रही है, ये देखें ये वायर शॉर्ट कर रही है, मिस वायर। लाइट थोड़ी सी घुमा लो, उधर को कर लो। लीकेज कर रही है कोयल, इसको ऐसे लीक नहीं करना चाहिए। जो भी कोयल सही होती है वो कोयल सामने से फायर करती है। ये साइड से फायर करने वाली जो है ना वो कोयल ख़राब होती है। ये देखें ये सामने से फायर कर रही है, साइड से नहीं कर रही, सामने से है। उधर सही है, आगे नहीं हो रहा है, इधर हो रहा है। साइड से जो भी करेगी वो शॉर्ट होती है और वो कोयल नहीं ठीक होती। ये देखें ये सामने से कर रही है फायर। ये कोयल चेंज करेंगे तो इसकी जो है ना मिस फायर वाली कंप्लेन दूर हो जाएगी। ये देखें साउंड से भी पता चलता है और वाइब्रेशन इंजन भी करता है। ये जो फ्यूज़ हमने निकाला था इसका वो लगा दी है, लाइटों वाला फ्यूज़ था ये, और ये ख़राब था, मेन फ्यूज़ था। तो ये कोयल इसकी जो है ना नई मंगवा ली है हमने, ये चाइना वाली कोयल आई है। तो इंशाल्लाह लगाते हैं इसको, तो फिर इसको गाड़ी को चेक करवाते हैं आपको। ये कोयल इसको पहले नई लगी हुई है, ये चाइना की है, तो ये हल्की है। ये अब हम लगाने लगे हैं इसको। ये टोयोटा की ओरिजिनल है, अच्छी वाली ये कोयल है, ये वाली पैकिंग वाली है। ये पार्ट्स नंबर है इसका, टोयोटा की कोयल है, ये जापान वाली है। ये कॉपी है इसकी, इन दोनों में फ़र्क है। ये कलर का भी डिफरेंस है, ये देखें वाज़ेह तौर पे नज़र आ रहा है, वाज़ेह तौर पे नज़र आ रहा है। इसका जो है ना रेट आम तौर पे चल रहा है 2000, 2200, 2500, और इसका 3500 से 4000 रेट है इसका। ये कोयल एक नंबर अच्छी वाली कोयल है। गाड़ी स्टार्ट करो। बंद करके फिर स्टार्ट करो। मारो सलफ, सलफ।
गाड़ी स्टार्ट कर। ले गया मेरा। मिस फायर बिल्कुल ओके हो गई है। कंप्लीट करें। ये जी सर जी बिल्कुल कंप्लीट हो गई है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी। तो बकाया उसका एक तो मसला था, गाड़ी बंद हो गई थी, दूसरा जो है ना इस फायर का मसला था। वो दोनों चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह फाइनल हो गई हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आपने हमको सपोर्ट करना है तो हमने ग्रो करना है। ओके, अल्लाह हाफिज़।